हेलो गाइस, वेलकम टू आवर लर्निंग अबाउट मेडिसिन चैनल। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक खांसी के सिरप के बारे में। अगर आपकी खांसी लंबे समय तक बनी रहती है और खासकर बलगम वाली खांसी हो तो दिन भर की परेशानियां बढ़ जाती है। ऐसे में डॉक्टर अक्सर कुछ खास दवाइयां लिखते हैं। तो आज हम बात करेंगे विस्कोडाइन सिरप के बारे में, जो कि एक शुगर फ्री है। यह सिरप बलगम को ढीला करके खांसी में राहत देता है। तो चलिए जानते हैं विस्कोडाइन सिरप की पूरी जानकारी, उसके कंपोजिशन के बारे में, यूजेस के बारे में, एमआरपी के बारे में, साइड इफेक्ट्स के बारे में और प्रिकॉशंस के बारे में पूरी जानकारी। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड एंड तक वीडियो जरूर देखिए। चलिए जानते हैं विस्कोडाइन सिरप के कंपोजिशन के बारे में। उसमें कंपोजिशन है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड होता है, जो कि बलगम को पतला करने में मदद करता है। उसके बाद ग्वाइफेनेसिन होता है, जो कि बलगम बाहर निकालने में मदद करता है। उसके बाद टर्ब्यूटलिन सल्फेट, जो सांस की नलियों को चौड़ा करता है और खांसी को कम करता है। उसके बाद मेंथोल, जो कि गले को ठंडक और आराम पहुंचाता है। तो ये थे विस्कोडाइन सिरप के कंपोजिशन के बारे में। उसके बाद बात करते हैं एमआरपी की। विस्कोडाइन सिरप की कीमत कंपनी और पैक पर निर्भर करती है। आमतौर पर 100 ml की बोतल आपको ₹143 एमआरपी पर आपको मिल जाती है। तो ये थी एमआरपी के बारे में। उसके बाद बात करते हैं उसके उपयोग के बारे में। उपयोग की बात करें तो यह सिरप खास तौर पर खांसी जिसमें बलगम कफ आता है उसके लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कि गले और सीने की जकड़न कम करता है। उसके बाद बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में भी मदद करता है। उसके बाद खांसी से होने वाली सांस की तकलीफ को कम करता है। उसके बाद दमा यानी कि अस्थमा में भी इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद ब्रोंकाइटिस और एलर्जी वाली खांसी में भी दी जाती है। तो ये सारी इन्फेक्शन में विस्कोडाइन सिरप का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद बात करते हैं डोसेज की, मतलब खुराक की बात करें तो बड़ों के लिए आमतौर पर 1 से 2 चम्मच यानी कि 5 to 10 ml दिन में 2 से 3 बार लेने की सलाह दी जाती है। उसके बाद बच्चों के लिए डॉक्टर की सलाह से ही हमेशा आपको खुराक लेनी है। हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लेना चाहिए, खुद से ज्यादा मात्रा ना ले। ये थे डोसेज के बारे में। अगर आपको इस सिरप का इस्तेमाल करना है तो डॉक्टर की सलाह से ही आपको प्रॉपर डोज लेना है। तो उसके बाद बात करते हैं साइड इफेक्ट्स के। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो कुछ लोगों को ये तकलीफ हो सकती है अगर सिरप का ज्यादा इस्तेमाल करते हो तो, जैसे कि मुंह सूखना, हल्का सिर चकराना, मतली होना, उल्टी होना, पेट में दर्द या गैस, दिल की धड़कन तेज होना कभी कभी। तो ये सारे साइड इफेक्ट्स होते हैं और अगर ज्यादा तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना है। तो ये थे साइड इफेक्ट्स की पूरी जानकारी। उसके बाद बात करते हैं प्रिकॉशंस की। प्रिकॉशंस की बात करें तो ये जो सिरप है डायबिटीज वालों के लिए शुगर फ्री है, इसीलिए सुरक्षित है। उसके बाद गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाएं जो होती है डॉक्टर की सलाह से ही लेना है। उसके बाद बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से पूछना जरूरी है। अगर आपको बच्चों को देना है तो डॉक्टर की सलाह से ही प्रॉपर डोज देना है। तो ये थी प्रिकॉशंस के बारे में जानकारी। तो ये थी पूरी जानकारी विस्कोडाइन सिरप के बारे में।
ये थी पूरी जानकारी विस्कोडाइन सिरप के बारे में। आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। और ऐसे ही और मेडिसिन वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।